Bismillahirrahmanirrahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and the most beneficial. Assalamu alaikum to all of you. Hope you are all well. In today's video, I will discuss with you what is political science, definition, conclusion, and its nature. So let's start our topic. फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है मीनिंग ऑफ पॉलिटिकल साइंस. द टर्म पॉलिटिक्स इज ड्राइव फ्रॉम ग्रीक लैंग्वेज द वर्ड पोलिस विच मीन सिटी स्टेट. द टर्म पॉलिटिक्स कहाँ से ड्राइव हुई? ग्रीक लैंग्वेज से, यूनानी जुबान से, जिसके मायने क्या है? सिटी स्टेट. वाई पॉलिटिक्स कॉल्ड सिटी स्टेट? हम क्यों पॉलिटिक्स को आखिर सिटी स्टेट क्यों कहते हैं? बिकॉज it perform all the activities and affair of the city state like government, political system, laws. Then हमारे पास आ जाती है डेफिनेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि पॉलिटिकल साइंस वाज डिफाइंड इन टू डिफरेंट वेज. इसको दो तरीक़ों में बयान किया गया है और वो दो तरीके क्या हैं? फर्स्ट वे स्टडी ऑफ पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन लाइक द स्टेट और गवर्नमेंट, यानी कि गवर्नमेंट और स्टेट के जितने भी अफेयर्स और एक्टिविटीज़ हैं उनकी स्टडी, उनका मुतालिया करती है. सेकंड वे स्टडी ऑफ द फिनोमिनन ऑफ पावर्स और फोर्स इन ह्यूमन सोसाइटी, यानी कि ह्यूमन सोसाइटी की फोर्स और पावर्स की स्टडी या मुतालिया करती है. देन हम देख लेते हैं वेरियस डेफिनेशन ऑफ पॉलिटिकल साइंस. फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास स्टेफन लीकोक की आ जाती है. अकॉर्डिंग टू स्टेफन लीकोक पॉलिटिकल साइंस क्या है? इट सेड दैट पॉलिटिकल साइंस डील विद गवर्नमेंट, यानी कि पॉलिटिकल साइंस किससे डील करती है? गवर्नमेंट से. बिकॉज इट परफॉर्म ऑल द एक्टिविटीज एंड अफेयर ऑफ द गवर्नमेंट. देन हमारे पास किसकी डेफिनेशन आ जाती है? G.W. गार्नर की. अकॉर्डिंग टू G.W. गार्नर पॉलिटिकल साइंस बीइंग्स एन एंड विद द स्टेट, यानी कि जो सा पॉलिटिकल साइंस है वो स्टेट के साथ ही शुरू होता है और उसी के साथ ख़त्म होता है. जैसा कि स्टेट होगी तो पॉलिटिकल सिस्टम रन करेगा ना, स्टेट नहीं होगी तो पॉलिटिकल सिस्टम भी ख़त्म हो जाएगा, एंड हो जाएगा. देन लास्ट डेफिनेशन हमारे पास किसकी आ जाती है? अकॉर्डिंग टू फ्रेंच ऑथर पाउल, पॉलिटिकल साइंस इज़ अ पार्ट ऑफ सोशल साइंसेस. पॉलिटिकल साइंस सोशल साइंसेस का एक पार्ट है विच जो ट्रीट करता है ऑफ द फाउंडेशन ऑफ द स्टेट, रियासत की बुनियादों को, एंड द प्रिंसिपल ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के प्रिंसिपल्स को. इन कंक्लूजन देखें तो पॉलिटिकल साइंस किससे ज़्यादा इंटररिलेट करती है? पावर, स्टेट एंड गवर्नमेंट से. सो पॉलिटिकल साइंस एज अ सिस्टमैटिक स्टडी of the state or government which include power structure making, decision making, intersecurity and development and internal defense. then हम देख लेते हैं नेचर. पॉलिटिकल साइंस की नेचर क्या है? It is a social sciences. This means that it is concerned with the relation between human being and their society, यानी कि पॉलिटिकल साइंस एक सोशल साइंस है डेट इट्स कंसर्न, जो कंसर्न करती है रिलेशन को किसके दरमियान? ह्यूमन बीइंग और सोसाइटी के दरमियान. सेकंड वन में क्या कह रहे हैं? पॉलिटिक्स इज नॉट ओनली अ मेयरली इंस्टीट्यूशन ऑफ गवर्नेंस बट आल्सो अ मैकेनिज्म फॉर अचीविंग सोसाइटी गोल्स, यानी कि पॉलिटिकल साइंस सिर्फ गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशन अदारों को गवर्नेंस नहीं करता है, बल्कि ये एक तरीकाकार भी है, एक मैकेनिज्म भी है फॉर अचीविंग सोसाइटी गोल्स. थर्ड पॉइंट में क्या कह रहे हैं कि पॉलिटिकल साइंस इज द स्टडी ऑफ द स्टेट इन द पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर. पॉलिटिकल साइंस स्टडी करता है प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर की. एंड इट्स include the study of political organization, political process and political function. नेक्स्ट पॉइंट में वो क्या कह रहे हैं? इट आल्सो स्टडी, और वो मुतालिया करता है किसका? पॉलिटिकल ट्रेडिशंस का और पॉलिटिकल थ्योरी का. फिफ्थ पॉइंट में क्या है? पब्लिक पॉलिटिक्स, नेशनल पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल रिलेशंस स्टडी अंडर एज पॉलिटिकल सिस्टम. ये भी पॉलिटिकल सिस्टम के अंडर स्टडी किए जाते हैं. देन कंपैरेटिव पॉलिटिक्स, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब वो स्टडी है जो हम पॉलिटिकल कंडीशन का मुतालिया करते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ का, यानी कि फॉरेन अफेयर. सो इन माय नेक्स्ट वीडियो आई विल डिस्कस अबाउट स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस. एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, शेयर, लाइक विद गुड कमेंट्स. अल्लाह हाफिज़.